दोस्तों, आपको छींक तो जरूर आती होगी और कभी कभी हम सब तो लगातार कुछ देर तक छींकते ही रहते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं अभी तक का सबसे ज्यादा और सबसे देर छींकने का रिकॉर्ड किसका है और कितना है? आप ये जानकर हैरान हो जाओगे कि अब तक का सबसे लंबा स्नीज यानी छींकने का रिकॉर्ड 976 दिनों का है। जी हाँ दोस्तों, और ये रिकॉर्ड ब्रिटोन डूना ग्रिप्टिस के द्वारा बनाया गया था, जो कि 13 जनवरी 1981 को छींकना शुरू की थी और 16 सितंबर 1983 को जाकर इनकी छींक रुकी थी। और हैरानी की बात तो ये है दोस्तों कि ये एक साल में तकरीबन 10 लाख बार छींकी थी।